जिन मेरी माताओं के बहना ने जिन भाइया ने बार बार एलर्जी बार बार छींक आए जा हैं। आद्या गेल तो ऐसा काम हो रहा है कि हर साल भर चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो खांसी जुकाम, अच्छा भाई साइनस की समस्या रह जा, बार बार छींक आए जा है, नज़ला की समस्या रह जाए। तो मेरे भाई साल आज बता दूंगा, जिंदगी में कभी भी नज़ला जिंदगी में कभी एलर्जी नहीं होगी। वो है भाई जल नेती कर लो। भाई मैनू नहीं कहता कि आप रोज करो, हफ्ता में मेरे भाई एक दिन जल नेती क्रिया कर लो। भाई जो थारा साल भर का खांसी जुकाम नज़ला एलर्जी है सारी खत्म हो जाएगी मेरे भाई, करके देखो एक बार। जय श्री राम मेरे भाई, है ना, जय श्री राम।